अगर आप बाइक चला रहे हो ना तो पुलिस वाला आपको देख लेता है तो उसका भी फाइन 1000 dirham का फाइन देते हैं। अभी नहीं देंगे क्योंकि अभी बस बारिश स्टार्ट हुई तो फाइन लगेगा ना लोगों में कल शायद फाइन लगेगा। रोज कल सारा दिन बारिश होता है। अगर कोई बाजार के टाइम में उनको दिख गया ना तो 2000 का फाइन कोई भी मना नहीं करेगा इन्हें। अभी उसको देख लेगा पुलिस वाला तो दे देता है। उनकी मर्जी है उनका मर्जी बारिश नहीं है बिल्कुल दिन के टाइम अभी यहाँ पे नहीं है मदीना में बारिश हो रही है।
लात मारते हैं जब